ओ भैया केला कैसे है? 40। तो गाइस गुड मॉर्निंग, कैसे आप लोग? आशा करते हो अच्छे होंगे। मैं भी अच्छा हूँ और मैं रेडी हो चुका हूँ। ये देखो, कल बताया था ना जा रहा हूँ, कल नहीं गया, कैंसिल हो गया, तो आज जा रहा हूँ। और आगे देखिए क्या होता है। और मेरे साथ में है ये मुस्कान, देखो इसका। ये है, मैं जा रहा हूँ। चलना है? चलना है क्या? मेरे साथ चलना है? जाएगा मेरे साथ? ये भाई सुन तो जरा, ये नहीं जाएगा मेरे साथ अभी, तो चलो मैं चलता हूँ। गाइस मैं इधर टेम्पू का वेट कर रहा हूँ बैग लेके। अभी टेम्पू आ नहीं रहा है, आएगा तब तक इधर वेट चल रहा है। तो गाइस टेम्पू आ गया, अब टेम्पू में बैठेंगे, उसके बाद जाएंगे। फाइनली टेम्पू में बैठ चुका हूँ, अब जा रहा हूँ मैं मधुबनी। फाइनली मैं और मम्मी मधुबनी पहुंच गया और बैंक का भी काम था, थोड़ा काम कर लिया। अभी जाएंगे ऑटो पकड़ के दीदी के घर। और ये रहा मेरा मम्मी, अभी जा रहे हैं। तो स्टेशन पे आ गया, ये देख लो मधुबनी स्टेशन। उसके बाद चलेंगे हम ऑटो पकड़ के। थोड़ा स्टेशन का व्यू दे देता हूँ। ऑटो मिल गया, ऑटो में बैग रख दिया और मैं भी इधर बैठ जाता हूँ। पूरा सीट हुआ। तो गाइस फाइनली गंगापुर पहुंच गया। अभी खेतों में चल रहा हूं मैं और मेरा मम्मी साथ में, और मेरा बहन उधर वेट कर रहा है। तो माँ बेटी मिल गया, अभी चल रहे हैं घर पे। अभी माँ का पाँव धो रहा है बेटी, और अभी हम चलते हैं। मेरा दोनों भांजा स्कूल गया था, अभी दोनों स्कूल से आ गया। अब कपड़ा चेंज करेगा, कपड़ा इधर रखा हुआ है। हेलो गाइस, तो अभी हम लोग आ गए हाट पे। मेरे साथ चंदन है और ये भी है। और ये हाट का नज़ारा हो गया, जो कि बहुत लोग हैं इधर, भरा पड़ा है। तो अभी हम लोग जाएंगे, सब्जी वब्जी कुछ लेना है, लेंगे। चलो चलिए सब्जी लेते हैं। तो आ गया कपड़ा मार्केट। यहाँ कपड़ा मिलता है बच्चे लोग का, देख लो। यहाँ भी बच्चे लोग का कपड़ा मिलता है। इधर आ गया सब्जी लेने, जो कि सब्जी बहुत हरा भरा, लाल हरा सब मिलता है। ग्रीन उधर किलो। खीरा लेंगे क्या? ये पत्ता गोभी हो गया, ये फूल गोभी हो गया, टमाटर हो गया। तो ये दोनों अभी सब्जी लेंगे। सब्जी कितना दिए यो? गोभी 50 रुपये किलो। ले भाई, कुछ कम नहीं करूँगा। हरा हरा साग है, ग्रीन ग्रीन, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, टेस्टी भी लगेगा खाने में। और ये सब्जी हो गया, कॉर्न भी है, ग्रीन केला भी है और पका हुआ भी है। और कदीमा देखो कितना बड़ा बड़ा है। ये ग्रीन केला खाने में मस्त लग रहा है। अभी ये दोनों सब्जी लेगा। ओ भैया केला कैसे है? 40 रुपये दर्जन। लेना है? लेना है? तो अभी केला चूस हो गया है। हाँ, इतना अच्छा ग्रीन चिली है, अगर लेना है तो ले लो। टमाटर लेने इस भैया के पास है, टमाटर ले रहे हैं अभी, बाच बाच के टमाटर ले रहा है। अभी ये दोनों सब्जी ले लिया है, हाथ में थैला लेके। अभी हाट पे से घर पे जा रहे हैं
बाय बाय हाट। तो अभी गाड़ी निकालेगा, जाएंगे घर पे। हाट कर लिया और जा रहे अभी। अगर वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।